पीसी के कंपोनेंट्स परचेज करते समय या वेरीफाई करते समय आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले आपको यह ध्यान रखना है अननोन लोकल स्टोर से पीसी के कंपोनेंट्स परचेस ना करें। ऑफलाइन में अगर आप पीसी परचेस कर रहे हैं तो ट्रस्टेड स्टोर से ही पीसी के कंपोनेंट्स या पीसी परचेस करें जिसका रेटिंग, रिव्यू, आफ्टर सेल सर्विस बढ़िया हो। साथ ही सबसे मेजर चीज आपको यह ध्यान रखना है, जीएसटी बिल आपको कंपलसरी है अपने पीसी के कंपोनेंट्स का सीरियल नंबर के हिसाब से लेना। सीरियल नंबर आपके जीएसटी बिल में मेंशन होना चाहिए जो भी कंपोनेंट्स आप अपने पीसी में इंस्टॉल करा रहे हैं, इसका भी आपको ध्यान रखना है। अगर आप यूज्ड कंपोनेंट्स अपने पीसी के लिए सेलेक्ट करते हैं तो विदाउट टेस्टिंग आप कोई भी कंपोनेंट्स अपने पीसी में इंस्टॉल ना कराएं। एक मेजर चीज आप ये भी ध्यान रख सकते हैं, कोई सामान अगर बहुत ही सस्ता मिल रहा है तो जाहिर सी बात है उस सामान में कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है, तो इसका भी आपको ध्यान रखना है। बहुत सस्ता डील बहुत महंगा पड़ सकता है।